गाइस डे 1 में हमने बना लिया था जॉन डीयर का गियर बॉक्स। आज है डे 2 ऑफ मेकिंग जॉन डीयर। हम बनाने वाले थे जॉन डीयर के टायर्स, पर हमारे पास पीवीसी है नहीं, तो टायर बनाएंगे हम कल। बाकी हमने ऑर्डर कर दिए हैं हैंड कटर के गियर्स, जिन्हें आने में कई दिन लग सकते हैं। फिलहाल हमारे पास बैरिंग भी 2 हैं, 2 बैरिंग हमें और चाहिए, वो भी हम मंगवा लेंगे। बाकी मैंने पुराने टायर्स को गियर बॉक्स में लगा कर देखा तो वो अच्छे नहीं लग रहे थे, तो मैंने नए वाले टायर्स लगा के देखे, वो अच्छे लग रहे थे। गाइस डे 3 में हम पक्का टायर्स का काम तमाम कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।